हेलो गाइस, ये मेरा पहला वीडियो है और देख सकते हैं मैं अपने छत में हूँ और मेरे पीछे देख सकते हैं कितना हरियाली दिख रहा है। हेलो और ये गाइस। देख सकते हैं ये अंकित है और ये देख सकते हैं मेरे छत का नज़ारा। और इधर आप लोग को दिखाते हैं, अभी सनसेट होने वाला है। देखिए कितना बहुत ही मस्त नज़ारा आ रहा है। आशा करता हूँ कि आप लोग भी मुझे सपोर्ट करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। लाइक कर दीजिएगा।